इसीलिए अगर आप मुझे 1 लाख रुपए भी दोगे तो भी मैं रोलर कोस्टर में नहीं बैठूंगा, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले 24 साल की प्रियंका रावत अपने होने वाले हस्बैंड निखिल के साथ फन फूड विलेज गई एंजॉय करने, जो आप इस फोटो में देख सकते हो। और तकरीबन शाम 6:15 बजे दोनों एक रोलर कोस्टर राइड में बैठे। फिर जैसे ही रोलर कोस्टर स्टार्ट हुआ और वो अपनी फुल ऊंचाई पर पहुंचा तो उसका कोई स्टैंड टूट गया और प्रियंका सीधा रोलर कोस्टर से नीचे जमीन पर जा गिरी। फिर जल्दी से उन्हें पास के हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन अफसोस ये फोटो और ये दिन उनकी जिंदगी का आखिरी